फिर तूने ये क्यों किया? तुम अपने काम से काम क्यों नहीं रखते हो? मैम मेरा जो काम है ना उसमें देयर इज नो स्पेस फॉर काइंडनेस। मुझे गुरुओं ने कहा है कि अगर आप किसी की मदद करो तो थैंक यू भी एक्सपेक्ट ना करो। Naunsa naman ni Iro social naman ni Gadjo eh. Mga kagalaan. Saan naman ni among Iro? Siyal. Human na siya sa saging. Ano na po siya sa junk food? No, you should have not stopped the ball flow.